मित्रो नमस्कार जलकुम्भी बीजों और काईक जनन द्वारा अपना तेजी से विर्धी कर पूरे जलाश्यों में फैल कर समस्या उत्पन कर देती है जलकुम्भी को कुछ प्रदेशों में समद्र सोक के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि जलकुम्भी से ग्रिसित तालाब अधिक वास्पो उत्तसरजन के कारण सिघ्री सूख जाते हैं यह जल में डिजॉल अक्सिजन की मातरा काफी कम कर देती हैं जिससे मचली का उत्पादन घट जाता है जलकुम्भी से ग्रिसित जल स्रोत मच्छों के परजिनन के लिए तो स्वर्ग समान है इसके कारण तालाबों और नदियो का चलना मुश्किल हो जाता है आज पूरे देश में जलिये स्रोतों में जलकुम्भी के समस्या ने एक विक्राल रूप धरन कर लिया है जिस कारण इसका नियंतरन जल परभंदकों के लिए एक चुनोती बन गया है